आज हम देखेंगे अनबॉक्सिंग फ्लैश लाइट कंक्रीट मिक्सर ट्रक की। इसकी अनबॉक्सिंग हम करते हैं। ये ट्रक हमें दिखने में कुछ ऐसा दिखेगा। ये ट्रक AAA बैटरीज में चलता है। जो बॉक्स में इंक्लूडेड नहीं है, हमें टोटल 3 बैटरीज लगेंगी। ये ट्रक नॉन टॉक्सिक प्लास्टिक से बना हुआ है और काफ़ी रगेड है। यहाँ पर हमें वो फ्लैश लाइट्स टर्न ऑन करने के बाद दिखेंगी। अभी हम यहाँ पर एक लाइव डेमो देखेंगे। यहाँ से हम लोग इसको ऑन करेंगे।